बनी सैनी का एक बहुत अच्छा घर था। उसका घर एक बिल था, गर्म और आरामदायक। उसके बिल के बाहर एक हरा भरा बगीचा था। सैनी को अपने बगीचे से किसी भी चीज से ज्यादा प्यार था। वह हर जगह कूदती और उछलती थी। वह सूरज में अपनी गुलाबी नाक हिलाती थी। गाजर वहाँ उगती थी, कुरकुरी और मीठी। सलाद पत्ता वहाँ उगता था, पत्तीदार और ताज़ा। चमकीले डेजी आसमान की ओर मुस्कुराते थे। यह एक खुशी भरा बगीचा था। हर सुबह सैनी चमकती हुई जागती थी। वह अपने बगीचे में कूदती फांदती थी। वह अपने फूलों को देखती थी, लाल और नीले। वह अपनी सब्जियों को देखती थी, नारंगी और हरी। कभी कभी वह एक रसदार तिपतिया घास खाती थी। कभी कभी वह एक व्यस्त मधुमक्खी का पीछा करती थी। सूरज की किरणें उसके मुलायम फर पर नाचती थीं। पंछी अपने मीठे सुबह के गीत गाते थे। सैनी अपनी खास जगह में बहुत खुश महसूस करती थी। उसका बगीचा अजूबों की दुनिया था। एक धूप वाली सुबह कुछ नया दिखा। सैनी एक स्वादिष्ट टेंडेलियन पत्ती को कुतर रही थी। उसकी आंखों ने एक चमक देखी, एक छोटी सी चमकीली रोशनी। ये एक बड़ी पत्ता गोभी के पत्ते के नीचे छिपी हुई थी। ये क्या हो सकता था? सैनी करीब कूद गई। उसने अपनी नाक हिलाई और ध्यान से झांका। ये एक ओस की बूंद नहीं थी, चमकती और गोल। ये एक भृंग नहीं था, चमकीला और काला। ये कुछ बहुत अलग था, बिल्कुल नया। एक छोटा सा बीज, लेकिन वह चमक रहा था। सैनी ने बड़ी बड़ी आंखों से बीज को देखा। बीज एक नर्म गर्म रोशनी के साथ चमक रहा था। यह एक छोटे पकड़े हुए तारे की तरह टिमटिमा रहा था। यह उसके पंजे में चिकना और गर्म महसूस हुआ। उसने पहले कभी ऐसा बीज नहीं देखा था। क्या यह एक जादुई बीज था? शायद इससे कौन सा अद्भुत पौधा उगेगा? सैनी को अंदर से एक रोमांच महसूस हुआ। उसे पता था कि यह एक खास खजाना है। उसे यह पता लगाना था कि यह क्या करेगा। सनी द बनी को पता था कि उसे हेल्प चाहिए। एक मैजिकल सीड बहुत बड़ा सरप्राइज था। उसने अपने फ्रेंड्स के बारे में सोचा जो बहुत अच्छे और सच्चे थे। सबसे पहले वह टिकी द टर्टल से मिलने गई। टिकी बूढ़ा था और टिकी बहुत समझदार था। वह पोंड के पास रहता था, शांत और खूबसूरत जगह पर। सनी ने ग्लोइंग सीड को सावधानी से पकड़ा। वह रास्ते पर कूदते हुए चली। ठम्प ठम्प ठम्प। टिकी टिकी, क्या तुम वहाँ हो? उसे उम्मीद थी कि टिकी को पता होगा कि क्या करना है। हेलो लिटिल सनी, तुम्हारे पास क्या है इतना चमकता हुआ? सनी ने उसे ग्लोइंग टाइनी सीड दिखाया। उसने उसे बताया कि उसे यह अपने पैच में कैसे मिला। टिकी ने सीड को बहुत बहुत देर तक देखा। उसने अपनी समझदार आंखें झपकाई, गहरी बातें सोचते हुए। ये सचमुच खास है। मुझे लगता है कि तुमने एक अजूबे का सीड ढूंढा है। इसके बाद सनी जिप्पी द स्क्विरल को ढूंढने गई। जिप्पी बहुत प्लेफुल और हमेशा बहुत तेज था। वह बड़े ओक ट्री में रहता था, बहुत ऊंचाई पर। सनी ने ऊपर देखते हुए पुकारा, सनी, हेलो, तुम्हारे पंजे में क्या है? सनी ने जिप्पी को अमेजिंग ब्राइट सीड दिखाया। वाओ, ये सूरज के एक छोटे से टुकड़े जैसा है। फिर सनी लुलू द बर्ड को ढूंढने चली गई। लुलू जंगल में सबसे प्यारे गाने गाती थी। उसका घोंसला एक ऊंचे चेरी ट्री में था। लुलू लुलू, आकर देखो। क्या है सनी जो एक जेम की तरह चमकता है? सनी ने लुलू को दिखाने के लिए सीड निकाला। ओह, कितना प्यारा! ये एक सॉफ्ट ट्यून गुनगुनाता है। चारों दोस्त सन्नी के बगीचे में इकट्ठा हुए। टिकी कछुआ, जिप्पी गिलहरी भी, लुलू चिड़िया और सन्नी खरगोश। वे सब चमकते जादुई बीज को देखने लगे। हमें इसे बोना चाहिए। हाँ, चलो इसे लगाते हैं। इसे बड़ा और लंबा उगने के लिए एक अच्छे घर की जरूरत है। सन्नी ने सिर हिलाया। उसका दिल उम्मीद से भरा था। उन्होंने सबसे अच्छी, सबसे धूप वाली जगह ढूंढी, सन्नी के बगीचे के ठीक बीच में। जिप्पी ने अपने तेज पंजों से खोदना शुरू किया। उसने एक छोटा सा गड्ढा खोदा, न बहुत गहरा न बहुत चौड़ा। मिट्टी नर्म थी और बीज के लिए तैयार थी। सन्नी ने चमकते बीज को धीरे से अंदर रखा। उसने उसे सावधानी से अंदर रखा, एक नरम स्पर्श के साथ। टिकी ने अपने मजबूत पैर से उसे मिट्टी से ढका। उसने मिट्टी को थपथपाया, मजबूत और साफ। लुलू ने उनके ऊपर एक प्यारा सा पौधा लगाने का गीत गाया। साथ काम करने से उनके दिल को सुकून मिला। उन सभी को उम्मीद थी कि बीज वहाँ खुश रहेगा। हर रोज दोस्त उस जगह पर आते थे। वे बीज के लिए पानी की छोटी छोटी बूंदें लाते थे। सन्नी एक बड़े पत्ते को एक छोटे कप के रूप में इस्तेमाल करती थी। जिप्पी को मकड़ी के जालों पर ओस की बूंदें मिलती थी। टिकी जानता था कि सबसे ताजा पानी कहाँ जमा होता है। लुलू उन्हें बताती थी कि क्या बारिश के बादल पास थे।
उन्होंने बारी बारी से छोटे भूरे धब्बे को पानी दिया। उन्होंने सुनिश्चित किया कि मिट्टी कभी बहुत सूखी न हो। उन्होंने उम्मीद भरे दिल से देखा और इंतजार किया। बीज की देखभाल करना एक महत्वपूर्ण काम था। दिन हफ्तों में बदल गए, एक धीमी कोमल गति। छोटा बीज धरती के नीचे छिपा रहा। सन्नी झांकती थी, लेकिन कुछ भी नहीं बदला था। जिप्पी सूंघता था, लेकिन फिर भी उसे बस मिट्टी की गंध आती थी। क्या यह कभी उगेगा? धैर्य रखो छोटे, अच्छी चीजों में समय लगता है, वे धीरे धीरे और लगातार बढ़ती हैं। लुलू ने बीज को प्रोत्साहित करने के लिए गाने गाए। वे पानी देते रहे, वे उम्मीद कर रहे, इंतजार करते रहे और देखते रहे, देखते रहे और इंतजार करते रहे। एक ब्राइट मॉर्निंग में एक छोटा सा ग्रीन शूट दिखा। वो सॉफ्ट डार्क अर्थ से अपना सिर बाहर निकालने लगा। देखो, सब लोग देखो, ये बड़ा रहा है। जिप्पी खहुशी से चहचहाता हुआ दौड़ कर आया। टिकी ने अपनी धीमी समझदार टर्टल स्माइल दी। लुलू ने एक खहुशी भरा मधुर गाना गाया। वो छोटा ग्रीन शूट हर दिन और बड़ा होता गया। वो धूप की तरफ बढ़ा, मजबूत और एकदम हरा। उनके गार्डन में जादू हो रहा था। जल्दी ही एक बड़ी कली तने के ऊपर बनी। वो कली उतनी ही शाइनी थी जितनी वो सीड थी। वो पिंक, ब्लू और गोल्ड जैसे सॉफ्ट कलर्स के साथ चमक रही थी। दोस्त उसके चारों ओर अपनी आंखें बड़ी करके जमा हो गए। उन्होंने सांस लेने की भी हिम्मत नहीं की, वो इतना शानदार था। धीरे धीरे वो सुंदर कली खुलने लगी। एक एक पेटल करके वो रोशनी में खुली। उनकी आंखों के सामने एक शानदार फूल खिल उठा। वो सबसे सुंदर फूल था जो उन्होंने कभी देखा था। वो जादुई रोशनी के साथ चमक रहा था। थैंक यू प्यारे दोस्तों, तुमने मुझे ध्यान से लगाया, तुमने मुझे बड़ा होने में हेल्प की। सन्नी, टिकी, जिप्पी और लुलू हैरान होकर सुन रहे थे। तुमने साथ में काम किया, ये बहुत अच्छा था। तुमने मुझे हर दिन पानी दिया अपने कोमल पंजों और चोंच से, और तुमने मेरे खिलने के लिए बहुत पेशेंस के साथ वेट किया। काइंडनेस हर छोटी चीज को फलने फूलने में हेल्प करती है। पेशेंस ब्यूटी को अपने टाइम पर सामने आने में हेल्प करती है। फूल के वर्ड्स ने उनके दिलों को वार्मथ से भर दिया। दोस्त इतने खुश हुए कि वे डांस करने लगे। सन्नी कूदा। टिकी झूमने लगा। लुलू अपना सबसे ब्राइट गाना गाते हुए उड़ती रही। काइंडनेस और पेशेंस, एक जादुई जोड़ी, हमारे गार्डन को सबसे सुंदर बनाया। जादुई फूल अब और भी ब्राइट चमक रहा था। गार्डन के बाकी फूल भी चमकते हुए लग रहे थे। पूरा गार्डन पहले से भी ज्यादा सुंदर लग रहा था। सन्नी, टिकी, जिप्पी और लुलू जानते थे कि वे हमेशा याद रखेंगे जादुई फूल का लेसन और उनका खुशी भरा दिन।